अस्सलाम वालेकुम जी। फूड सीक्रेट्स में साला खुशामदीद। कैसे हैं जी आप सब लोग? उम्मीद है जी अल्लाह की फज़ल से ठीक होंगे, खुशहाल होंगे, मज़े में होंगे जी। तो आज हम बड़े मज़ेदार किस्म का दिल दिल पाकिस्तान वाला केक बनाने वाले हैं, जो कि 14 अगस्त के लिए बड़ा स्पेशल सा है। तो जी हाफ़ पाउंड का हम जो है ना वो केक बना के रेडी करेंगे। तो जहाँ पे जी हमने एग ले लिए हैं, 2 अदद हमें यहाँ पे जो है ना वो अंडे चाहिए। हमने यहाँ पे उसकी जो वाइट पार्ट है वो अलग कर लिया, उसकी योक जो है वो अलग कर लिया। वाइट पार्ट को हमने इतना बीट करना है, इतना बीट करना है कि उसको लग पता जाए, ये नहीं कि वो थोड़ा-सा फ्लफ़ी हो जाए। अच्छा, ये आपने देखना है कि इसको रूम टेम्परेचर पे रखिएगा, नहीं तो ऐसा होता है कि आपके जो बीट है ना ये अच्छे से नहीं हो पाते। इसको जो अच्छे से थोड़ा-सा फ्लफ़ी करेंगे, ये थोड़ा-सा इसके कलर चेंज होगा, वाइट हो जाएगा ये, तो उस पॉइंट पे हम इसमें जो है ना वो एग जो योक है वो ऐड कर देंगे। और क्योंकि इसमें ये अलग-अलग इसलिए किया जाता है ताकि ये फ्लफ़ी अच्छे से हो सके, नहीं तो जो वो है ना जो ज़र्दी उसकी होती है अंडों की, वो फिर साथ ही मिक्स कर दें ना, साथ बीट कर दें तो वो फिर अच्छे से फ्लफ़ी नहीं हो पाते। उसके बाद यहाँ पर हमने शुगर पाउडर लिया है, यहाँ पे शुगर पाउडर हमारे पास है 50 ग्राम, यानी कि 50 ग्राम हमने जो है ना वो पाउडर ले लिया है। इसको भी जो है इसमें ऐड करके अच्छे से बीट करेंगे, मिक्स अप हो जाएगा। उस पॉइंट पे हम इसमें 4 टेबलस्पून जो है वो ऑयल शामिल करेंगे, सिंपल कुकिंग ऑयल है। उसके बाद जी थोड़ा-सा इसको मिक्स अप करेंगे और ये जी हमने लिया है मैदा। मैदा जी यहाँ पर हमारे पास है 50 ग्राम ही, जितनी हमारे हमने शुगर लिया उतनी, और साथ जी हमने इसमें बेकिंग पाउडर लिया है 1 टीस्पून और 1/4 टीस्पून के करीब बेकिंग सोडा ऐड करेंगे। ठीक है? उसके बाद जी इसको जो है ना वो अच्छे तरीके से जो है इसमें मिक्स कर लेंगे। अच्छा, वैसे तो ये है कि जब आप मैदा इसमें ऐड करते हैं ना तो आप स्पैचुला की हेल्प से इसको मिक्स अप करते हैं। लेकिन ये है कि मैं फटाफट वाला काम असल में कर रही थी और उस टाइम जो है ना वो जल्दी थी, मुझे ऑर्डर था ये वाला, तो मैंने कहा कि भाई इसकी जो है ना वो स्पीड मारी जाए। उसके बाद जी हम इसमें जो है ना वो ग्रीन कलर डालेंगे, ठीक है? ग्रीन कलर शामिल करेंगे। यहाँ पे मैंने इसमें 1 टेबलस्पून कोको पाउडर भी शामिल किया, लेकिन ये सीन हुआ कि वो जो है ना वो मैंने बाद में देखा कि वो तो क्लिप रिकॉर्ड ही नहीं हुआ होगा। तो वो जो है ना आप इसमें 1 टीस्पून कोको पाउडर भी शामिल कर सकते हैं। उससे ये है कि कलर थोड़ा-सा डार्क हो जाता है, ग्रीन कलर जो होता है। उसके बाद जी हमने इसको एक मोल्ड में शामिल किया और उसमें जो है ना इसको एक बड़े से तसले में रख दिया पकने के लिए। अच्छा, ये छोटा केक होता है तो इसको बड़ी जल्दी से ये जो है ना बेक हो जाता है। तकरीबन इसको जो है ना वो 15 टू 16 मिनट्स लगे और ये बेक हो गया। तो ये देखिए जी बड़े मज़ेदार किस्म का फ्लफ़ी किस्म का हमारा जो है वो केक रेडी हुआ है। उसके बाद जब इसके जो है ना वो पीसेस कर लेते हैं, मैं यहाँ पे इसकी 3 लेयर कर रही हूँ। आप इसकी 2 भी कर सकते हैं वैसे, लेकिन ऊपर वाला जो इसका ना हल्का-सा डोल टाइप होता है इसका, वो चीज़ जो है ना वो उतार लें तो वो बेहतर होती है। उससे ये है कि आपकी जो फ्रॉस्टिंग है वो अच्छी हो जाती है। अच्छा जी, उसके बाद जी इसमें हम जो है ना शुगर सिरप ऐड कर रहे हैं। आप इसमें जो है ना वो मिल्क भी ऐड कर सकते हैं। पानी में मैंने थोड़ा-सा शुगर डाल के उसको जो है ना मिक्स अप किया और फिर उसको जो है ना इसके ऊपर हम सोक करने के लिए शामिल कर देंगे और साथ जी क्रीम ऐड करते जाएँगे, लेयर्स जो है ना वो लगाते जाएँगे। तो बड़ी आसान तरीके से ये जो है ना ये हमारा केक बन जाएगा। यहाँ जी बातों-बातों में याद आ गया कि मैं बना रही हूँ 14 अगस्त का केक और मैं सोच रही थी ये जो बना रही थी जब मैं, तो सोच रही थी कि वैसे तो हम जो है इसको सेलिब्रेट करते हैं और कहने को तो हम इसमें जो है ना ये कहते हैं कि भई हम आज़ाद हैं, लेकिन हम कब आज़ाद हैं, ठीक है? सोच के लिहाज़ से तो हम बिल्कुल भी आज़ाद नहीं हैं। वहीं पर बैठे हैं, वहीं पे अटके हैं, वहीं पे कुछ रुके हुए हैं, हम कब सोचते हैं। तो ये आप जो है ना इस चीज़ पे फ़ोकस किया करें कि जो है ना आप जिस भी सोचों में, कोई ऐसे-वैसे सोचों में जकड़े हुए हैं या फिर कोई ऐसे रिश्तों में जकड़े हुए हैं, तो उससे निकलना जो है ना वो अगर आप बड़ी महारत से, बड़े ज़ब्त के साथ वहाँ से जो है ना वो गुज़र जाते हैं, निकल जाते हैं, तो उसको आज़ाद होना कहते हैं। और ये जो खुशी हम 14 अगस्त की मनाते हैं वो ये है कि आपको शुक्र अदा करते हुए इसको जो है ना वो मनाना चाहिए कि अल्लाह का लाख-लाख शुक्र है कि हमें जो है ना वो एक अलग जो है इंडिपेंडेंट कंट्री जो है ना वो नसीब हुई। तो जी ये जो केक है ये हमारा रेडी हो चुका है। थोड़ा-सा ग्रीन केक के साथ हमने इसको जो है ना वो रेडी किया है, गार्निश किया है। तो जी आपको रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके लाज़िम बताइएगा। लाइक कर दीजिएगा, अगर दिल करे तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मुझे दुआ में याद रखिएगा। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट रेसिपी में। अल्लाह निगहबान।